कुरुक्षेत्र प्रथम सर्ग। वह कौन रोता है वहाँ इतिहास के अध्याय पर, जिसमें लिखा है नौजवानों के लहू का मोल है, प्रत्यय किसी बूढ़े कुटिल नीतिज्ञ का व्यवहार है, जिसका हृदय उतना मलिन जितना कि शीर्षवलक्ष है, जो आप तो लड़ता नहीं कटवा किशोरों को मगर आश्वस्त होकर सोचता शोणित बहा, लेकिन गई बच लाज सारे देश की, और तब सम्मान से जाते गिने नाम उनके देश मुख की लालिमा है बची जिनके लुटे सिंदूर से, देश की इज्जत बचाने के लिए या चढ़ा जिनने दिए निज लाल हैं, ईस जाने देश का लज्जा विषय तत्व है कोई कि केवल आवरण उस हलाहल सी कुटिल दुरोहाग्नि का, जो कि जलती आ रही चिरकाल से, स्वार्थ लोलुप सभ्यता के अग्रणी नायकों के पेट में जठराग्नि सी, विश्व मानव के हृदय निर्दोष में मूल हो सकता नहीं द्रोहाग्नि का, चाहता लड़ना नहीं समुदय है फैलती लपटी विषैली व्यक्तियों की सांस से, हर युद्ध के पहले द्विधा लड़ती जब उबलते क्रोध से, हर युद्ध के पहले मनुज है सोचता क्या शस्त्र ही उपचार एक अमोघ है, अन्याय का अपकर्ष का विष का गरल में द्रोह का लड़ना उसे पड़ता मगर, और जीतने के बाद भी रणभूमि में वह देखता है सत्य को रोता हुआ, वह सत्य है जो रो रहा इतिहास के अध्याय में, विजयी पुरुष के नाम पर कीचड़ नयन का डालता उस सत्य के आघात से, है झंझना उठती सिराएं प्राण की असहाय सी, सहसा विपंची पर लगे कोई अपरिचित हाथ जो, वह तिल मिला उठता मगर है जानता इस चोट का उत्तर न उसके पास है, सहसा हृदय को तोड़कर कढ़ती प्रतिध्वनि प्राणगत अनिवार्य सत्याघात की, नरका बहाया रक्त हे भगवान मैंने क्या किया, लेकिन मनुज के प्राण शायद पत्थरों के हैं बने, इस दंश का दुख भूल कर होता समर आरूढ़ फिर मारता मरता विजयी पाकर बहात आश्रु है। यों ही बहुत पहले कभी कुरुभूमि में नरमेघ की लीला हुई जब पूर्ण थी, पीकर लहू जब आदमी के वक्ष का, वज्रांग पांडव भीम का मन हो चुका परिशांत था, और जब व्रत मुक्ति केसी द्रौपदी मानवी अथवा जलित जागृत शिखा प्रतिशोध की, दांत अपने पीस कर अंतिम क्रोध से आदमी के गर्म लोहू से चुपड़ रक्त वेणी कर चुकी थी केस की, केस जो 13 वर्ष से थे खुले, और जब पविकाय पांडव भीम ने द्रोणसुत के शीश की मणि छीन कर हाथ में रख दी प्रिया के मग्न हो 5 नन्हे बालकों के मूल्य सी, कौरवों का श्राद्ध करने के लिए या कि रोने को चिता के सामने, शेष जब था रह गया कोई नहीं एक वृद्धा एक अंधे के सिवा, और जब तीव्र हर्ष निनाद उठकर पांडवों के शिविर से घूमता फिरता गहन कुरुक्षेत्र की मातृभूमि से में लड़खड़ाता सा हवा पर एक स्वर निस्सार सा लौट आता था भटक कर पांडव के पास ही, जीवितों के कान पर मरता हुआ और उन पर व्यंग सा करता हुआ, देख लो बाहर महा सुनसान है, सालता जिनका हृदय में लोग वे सब जा चुके, हर्ष के स्वर में छिपा जो व्यंग है कौन सुन समझे उसे, सब लोग तो अर्धमृत से हो रहे आनंद से, जय सुरा की सनसनी से चेतना निष्पन्द है, किंतु इस उल्लास जड़ समुदाय में एक ऐसा भी पुरुष है जो विकल बोलता कुछ भी नहीं पर रो रहा मग्न चिंता लीन अपने आप में। सत्य ही तो जा चुके सब लोग हैं दूर ईर्षा द्वेष हाहाकार से, मर गए जो वे नहीं सुनते इसे, हर्ष का स्वर जीवितों का व्यंग है, स्वप्न सा देखा सुयोधन कह रहा ओ युधिष्ठिर सिंधु के हम पार हैं, तुम चिढ़ाने के लिए जो कुछ कहो किंतु कोई बात हम सुनते नहीं, हम वहाँ पर हैं महाभारत जहाँ दिखता है स्वप्न अंतः शून्य सा, जो घटित सा तो कभी लगता मगर अर्थ जिसका अब न कोई याद है, आ गए हम पार तुम उस पार हो, यह पराजय या कि जय किसकी हुई, व्यंग पश्चाताप अंतर्दाह का अब विजय उपहार भोगो चैन से, हर्ष का स्वर घूमता निस्सार सा लड़खड़ाता मर रहा कुरुक्षेत्र में, ओ युधिष्ठिर सुन रहे अव्यक्त सा, एक रव मन का कि व्यापक शून्य का, रक्त के सींच कर समर की मेदनी हो गई है लाल नीचे कोस भर,
और ऊपर रक्त की खरधार में तैरते हैं अंगरथ गज बाज के। किंतु इस विध्वंस के उपरांत भी शेष क्या है? व्यंग ही तो भाग्य का चाहता था प्राप्त मैं करना, जिसे तत्व वह करगत हुआ या उड़ गया। सत्य ही तो मुष्टिगत करना, जिसे चाहता था शत्रुओं के साथ ही उड़ गए वे तत्व। मेरे हाथ में व्यंग पश्चाताप केवल छोड़कर यह महाभारत वृथा निष्फल हुआ। उफ, ज्वलित कितना गरल में व्यंग है। 5 ही असहिष्णु नर के द्वेष से हो गया संहार पूरे देश का। द्रौपदी हो दिव्य वस्त्रालंकृता और हम भोगे अहम्य राज्य यह। पुत्रपति ही ना इसी से तो हुई कोटि माताएं करोड़ों नारियां। रक्त से छाने हुए इस राज्य को वज्र हो कैसे सकूंगा भोग में। आदमी के खून में यह है सना और है इसमें लहू अभिमन्यु का। वज्र सा कुछ टूट कर स्मृति से गिरा। दब गए कौनते दुर्वह भार से। दब गई वह वृद्धि जो अब तक रही। खोजती कुछ तत्वरण के भस्म में। भर गया ऐसा हृदय दुख दर्द से। फेन या बुदबुद नहीं उसमें उठा। खींच कर उच्छ्वास बोले सिर्फ वे पार्थ। मैं जाता पितामह के पास हूँ। और हर्ष निनाद अंतः सुन सा लड़खड़ाता मर रहा था वायु में।